मैं आ गया हिंदू फनी वीडियो के साथ में सीन ऐसा गाइस कोई गाइस कल मेरी पूरी तबीयत मतलब पूरा शरीर पेन कर रहा था इतना मतलब मैच खेलने में मेरा पूरा शरीर पेन कर रहा था ये शोल्डर वोल्डर बहुत दर्द हो रहा था इसलिए कल पूरा शूट ही कर पाया गाइस आज शूट कर रहा हूँ एंड आज के लोग आएगा आज ही आएगा आज के लोग आज ही आएगा मैं गाइस अभी शूट कर रहा हूँ एंड गाइस अभी हम जा रहे हैं मूवी देखने जो इस महीने देखने एनिमल एंड हम तो फिर दोबारा देखने आए हैं एनिमल मूवी देखने तो फिलहाल चलते हैं तो वहाँ चलते हुए मिलते हैं और गाइस सीन ऐसा कि अभी फिलहाल तो अभी उठे हैं बॉल लगेगी